एक दिन जंगल में एक विशाल गोरिल्ला जोर जोर से दहाड़ रहा था। उसकी आवाज सुनकर डायनासोर गुस्से में वहां आ गया। दोनों की आंखें मिलीं, धरती कांपने लगी। गोरिल्ला ने पेड़ उखाड़ फेंका और डायनासोर ने अपनी पूंछे से मिट्टी उड़ाई। कुछ देर बाद दोनों ने देखा कि उनके झगड़े से जंगल जलने लगा है। उन्होंने लड़ाई रोक दी और आग बुझाने में मदद की। उस दिन से दोनों दुश्मन नहीं बल्कि जंगल के रक्षक बन गए।